मोड के ऑप्शन में जाइए और ट्रेनिंग मोड को ऑन कीजिए। तो दोस्तों, आपने थंबनेल और टाइटल पढ़ के यहाँ पे आ गए हो। आज की वीडियो में मैं आपको गिनी सूट कहाँ पे होता है और रियल चिकन कहाँ होता है। तो ये बिल्डिंग आपको बड़ी वाली ट्रेनिंग मोड में दिख रही होगी, उसके ऊपर आपको चढ़ जाना है। मैं चढ़ रहा हूँ यहाँ पे से। यहाँ से आपको सावधानी बरतनी है, यहाँ से आप लोग गिर सकते हो। मैं चल रहा हूँ, जंप और जंप लगा रहा हूँ और ऊपर चढ़ रहा हूँ। मैं ऊपर और चढ़ रहा हूँ और आप लोग को यहाँ पे सावधानी बरतनी है, आप लोग गिर सकते हो। तो दोस्तों, मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ। तब के लिए एक सॉन्ग लगा देते हैं हम लोग। धीरे धीरे से जाता रहता हूँ। ऊपर चिकन मिल, देखिए वहाँ पे चिकन मिल रहा है। वो मैं गिर जाऊँगा। मैं चढ़ गया ऊपर और यहाँ पे गिनी सूट भी पड़ा है और यहाँ पे चिकन भी पड़ा हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं चिकन, देखिए यहाँ पे चिकन है थोड़ा सा। मैं उसके ऊपर बम फेंकने की कोशिश करता हूँ, शायद से वो मर जाएगा। मर जा मर जा मर जा। अबे तेरी यार, नीचे गिर गया। दूसरी कोशिश करते हैं हम लोग फेंकने की, नीचे गिर गया। तो दोस्तों, यहाँ पे गिनीज सूट पड़ा हुआ है, पहन लिया। यहाँ पे गिनीज सूट आप लोग को मिल रहा है और यहाँ पे रियल चिकन मिल रहा है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में मिलेंगे कल। तो दोस्तों, आज की वीडियो को लाइक कर दीजिए। कि वीडियो का लाइक है 500 लाइक कर देंगे तो मैं दूसरा लाऊंगा फ्री स्क्रीन गन की। तो बाय दोस्तों। Exclusive. J.